यह वीडियो केवल शैक्षिक और सूचना उद्देश्य के लिए है। इसमें दिखाए गए केस केवल परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णयों के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। इसमें दिए गए सभी केस के निर्णय केवल सामान्य जानकारी के लिए हैं। हम किसी भी कानूनी मामले में व्यक्ति की राय या निर्णय के लिए जिम्मेदार नहीं है। यह वीडियो कानूनी सलाह का विकल्प नहीं है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। आज की दौर को संकट और जोखिमों का दौर कहा जा सकता है, जिनमें आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक, पर्यावरणीय और स्वास्थ्य संबंधी जोखिम देखे जा सकते हैं। विराम। प्राचीन समाज में किसी भी प्रकार की समस्या या जोखिम के लिए अशिक्षा को एक महत्वपूर्ण कारण माना जाता था, पर आज के शिक्षित और तकनीकी रूप से विकसित समाज में इस प्रकार के जोखिमों के लिए किसे जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए। विराम। एक ऐसा समाज, जिसमें तकनीकी ज्ञान और कौशल का उपयोग कर जीवन को बेहतर बनाने का प्रयास किया जाता है। विराम। शिक्षा का उद्देश्य उत्पीड़नकारी व्यवस्था और शोषण को समाप्त करना तथा समानता स्थापित करना होता है। विराम। शिक्षा महज ज्ञान का लेन देन नहीं, बल्कि समाज को संतुलित विकास की ओर अग्रसर करती है। विराम। शिक्षा शास्त्री पाउलो फ्रेरे लिखते हैं कि शिक्षित होने का मतलब उत्पीड़न वाली व्यवस्था में अपनी जगह बना लेना नहीं, बल्कि मनुष्य बनना है। और पूर्ण मनुष्य तभी बना जा सकता है जब अमानुषिक बनाने वाले यथार्थ को बदला जाए। विराम। पैरा। तकनीक का उपयोग समाज और मानव के विकास तथा प्रगति के लिए किया जाए, तब तक तो ठीक है, लेकिन उसका आवश्यकता से अधिक उपयोग या उस पर पूरी तरह निर्भरता ने अनेक तरह के जोखिमों को उत्पन्न कर दिया है। विराम। शिक्षा, स्वास्थ्य, पर्यावरण, सामाजिक संबंध, यहाँ तक कि मनुष्य की सुरक्षा तक खतरे में है। विराम। निजता की अवधारणा अब अतीत की घटना हो गई है, क्योंकि आप हर जगह कैमरे की निगरानी में है, यानी आपकी जिंदगी का हर पक्ष खुली किताब के समान है, जिसे कोई भी पढ़ सकता है, देख सकता है और उसका दुरुपयोग कर सकता है। विराम। समाज विज्ञानी अल्रिच बेक ऐसे समाज को जोखिम भरे समाज की संज्ञा देते हैं। विराम। कुछ खतरे प्राकृतिक होते हैं, जिनका सामना करना चुनौती हो सकता है, क्योंकि वे अनिश्चित होते हैं और उन पर पूर्णतः नियंत्रण करना भी लगभग संभव नहीं होता। विराम। मगर तकनीकी खतरे स्वयं मानव द्वारा उत्पन्न किए गए हैं, जिन्होंने मानव अस्तित्व को ही खतरे में डाल दिया है। विराम। पैरा। सामाजिक असमानता, आर्थिक अस्थिरता, पर्यावरणीय संकट, मानसिक एवं शारीरिक स्वास्थ्य संबंधी चुनौतियां ऐसे खतरे हैं, जिनकी उपेक्षा नहीं की जा सकती। विराम। मसलन, छोटी उम्र में दिल का दौरा, आँखों का रोग, मोटापा, कैंसर, कंप्यूटर और रोबोट क्रांति के कारण रोजगार के क्षेत्र में अनिश्चितता, तनाव, निराशा, हिंसा, अकेलापन और पर्यावरण संबंधी जोखिम आदि ऐसे खतरे हैं जिनमें तकनीकी विकास ने वृद्धि कर दी है। विराम। फिर भी इन जोखिमों से लड़ने या इन्हें रोकने के सार्थक प्रयास दिखाई नहीं दे रहे। विराम। संभवतः इसलिए कि विज्ञान और तकनीकी विकास किसी भी देश की प्रगति का सूचक माना जाता है। विराम। मगर आश्चर्य की बात है कि तकनीकी रूप से विकसित राष्ट्र खुद को गैर तकनीकी राह पर चलने के लिए अग्रसर हो रहे हैं और हमारे जैसे विकासशील देश विकसित देशों की
पंक्ति में शामिल होने और स्वयं को विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने की होड़ में तकनीक केंद्रित समाज बनते जा रहे हैं। विराम। यहाँ स्वीडन के उदाहरण की चर्चा की जा सकती है। विराम। स्वीडन ने अपने वर्ष 2009 में स्कूल कॉलेजों में किताबों की जगह स्क्रीन लगाने के लिए बेहिसाब खर्च कर दिए, लेकिन अब वह पुनः किताबें वापस लाने के लिए बड़ी राशि खर्च कर रहा है। विराम। आखिर क्यों, यह गहन चिंतन का विषय है। विराम। संभवतः उसने शिक्षा के डिजिटलीकरण के खतरों को अनुभव कर लिया, तो क्या विकासशील देश उनके अनुभवों से सबक नहीं ले सकते। विराम पैरा। शिक्षा बाजार और मुनाफे की व्यवस्था नहीं, कल्याण और विकास की प्रणाली है। विराम। इसलिए विभिन्न तरह के खतरों का सामना करने के लिए सरकारी संस्थानों को बेहतर करना होगा। विराम। केवल निजी क्षेत्र को समर्थन देने से विकास नहीं होगा। विराम। परंपरागत शिक्षा प्रणाली की खामियों को आधुनिक शिक्षा प्रणाली द्वारा सुधारना एक अच्छा विकल्प हो सकता है, लेकिन उसे पूर्णतः उपेक्षित करना समस्या का समाधान नहीं है। विराम। कितनी भी विकसित तकनीक क्यों ना हो, वह एक शिक्षक का स्थान नहीं ले सकती। विराम। यह बात अलग है कि कुछ लोग इस बात से असहमति रखते हैं, वे मानते हैं कि कृत्रिम मैदा के विकास के बाद ये संभावनाएं भी गलत साबित हो रही हैं। विराम। बच्चों को जन्म देने का काम कृत्रिम कोख करेगी, रोबोट चिकित्सक, शिक्षक, नर्स, परिचारक और ड्राइवर की भूमिकाओं का निर्वाह करेंगे, लेकिन यहाँ एक महत्वपूर्ण सवाल है कि क्या दुनिया के अधिकांश देश, विशेष रूप से विकासशील देश, इस तकनीक के परिणाम भुगतने या उनका सामना करने के लिए तैयार हैं। जहां सरकारी विद्यालयों और महाविद्यालयों में कुर्सी मेज, शिक्षक और बुनियादी संसाधन तक नहीं है, चिकित्सा केंद्रों में जीवन रक्षक सुविधाएं, पर्याप्त चिकित्सक और कर्मचारी नहीं है, महिलाओं और बच्चियों की सुरक्षा की गारंटी नहीं है, साइबर अपराध पर नियंत्रण नहीं है, वहाँ एक विकसित, समृद्ध और खुशहाल समाज की कल्पना यथार्थ से कोसों दूर नजर आती है। विराम पैरा। आधुनिक प्रौद्योगिकी के साथ संतुलन बिठाया जाना चाहिए, ताकि डिजिटली उपकरण केवल सहायक की भूमिका में रहे, जीवन पर हावी होकर हमारे अस्तित्व को चुनौती न दें। विराम। समाज विज्ञानी कहते हैं कि अगर हम सफल होना चाहते हैं, तो हमें विफलता की दर को दोगुना करना होगा। विराम। क्योंकि अगर हम तकनीक के जोखिम को खत्म नहीं कर सकते, तो हमारे पास कोई विकल्प नहीं है, सिवाय इसके कि हम इस पर नियंत्रण करना सीख ले। विराम। दरअसल, तकनीक या तकनीकी ज्ञान बुरा नहीं है, लेकिन उसका वह उपयोग नहीं हो रहा, जिससे समाज को फायदा अधिक हो। विराम पैरा। इसके विपरीत नई दुनिया में बच्चे, किशोर और युवा सूचनाओं के ऐसे भंवर जाल में फंसते जा रहे हैं, जिससे निकलना उनके बस में नहीं रहा। विराम। छोटी उम्र में ही मोबाइल और लैपटॉप की ऐसी लत पड़ने लगी है कि यह पीढ़ी इसके बिना अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर पाती है। विराम। इसलिए आवश्यकता इस बात की है कि मशीनी मानव की जगह सहृदय मानव, काल्पनिक दुनिया की जगह वास्तविक दुनिया और आभासी संबंधों की जगह वास्तविक संबंधों को दोबारा केंद्र में लाया जाए। विराम। ऐसा न हो कि आने वाले समय में मशीन मालिक और मानव गुलाम बन जाए, जिनकी संभावना से इनकार नहीं
किया जा सकता। विराम समाप्त।